नमस्कार दोस्तों, ज्योति योग पॉइंट पर आप सभी का स्वागत है। आज हम कुछ ऐसी योग मुद्रा करेंगे जिन्हें करके हम अपनी खांसी, जुकाम, सर्दी और बुखार से सर्दियों में बच सकते हैं। और जिनको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, इन मुद्राओं को करके आप ठंड से राहत पा सकते हैं, अपने शरीर में हीट पैदा कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारी पृथ्वी 5 तत्वों से बनी है, ऐसे ही हमारे हाथ में भी पंच तत्व हैं। और जो भी मुद्रा करेंगे, योग विज्ञान में ये बताया गया है कि मुद्राओं का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। तो जो भी मुद्रा करेंगे, उन मुद्राओं से हमारे शरीर में धीरे धीरे बहुत सारा लाभ होता है। तो सबसे पहले हम करेंगे मुष्टि मुद्रा। मुष्टि मुद्रा, जब भी हमें ज़्यादा ठंड लगती है तब हम अपनी दोनों मुट्ठियों को ऐसे बंद कर लेते हैं और ऐसे जेब के अंदर डाल लेते हैं, तो हमारी ठंड उतरनी शुरू हो जाती है। तो सबसे पहले मुष्टि मुद्रा करेंगे, लेकिन मुष्टि मुद्रा करने से के लिए हमें अंगूठा अंदर नहीं करना है, बाहर रखना है। ऐसे अपनी दोनों हाथों को खोलेंगे, फिर ऐसे मुट्ठी बंद करेंगे और अंगूठे को ऊपर की तरफ रखेंगे और ऐसे अपने दोनों घुटनों पर हाथों को रखते हुए ये मुद्रा आप 10 से 15 मिनट तक कर सकते हैं। कोई भी योग अभ्यास करने से पहले इस मुद्रा को लगा सकते हैं और लगाकर आराम से बैठ सकते हैं। इससे आपका पाचन तंत्र दुरुस्त होगा और आपकी ठंड और खांसी, जुकाम, सर्दी, बुखार की समस्याएं भी ठीक होंगी। अगली मुद्रा करेंगे हम लिंग मुद्रा। उसे करने के लिए अपने दोनों हाथों को खोलेंगे और उंगलियों को एक दूसरे के अंदर फंसाते हुए ऐसे ग्रिप बनाएंगे और अपने एक अंगूठे को उठाकर रखेंगे और दूसरे को लॉक कर लेंगे। ऐसे करते हुए अपनी नाभि के पास यहाँ रखते हुए आंख बंद करेंगे और वही 10 मिनट आप इस मुद्रा को लगाकर बैठेंगे। सांस सामान्य चलती रहेंगी। इस मुद्रा के करने से आपके जनन अंगों में जो भी दिक्कत है वो ठीक होगी और इससे करने से आपकी खांसी, सर्दी, जुकाम जैसी दिक्कत भी ठीक होगी और पाचन क्रिया दुरुस्त होगी और आपका मेटाबॉलिज्म भी बढ़ेगा। इसे आप 10 से 15 मिनट तक लगाकर बैठ सकते हैं। कोई भी योग अभ्यास करने से पहले आप कोई भी एक मुद्रा लगाकर बैठ जाएं, ताकि आपके शरीर में ठंड के कारण आप योग अभ्यास नहीं कर पाते तो वो ठंड उतर जाएगी और आप योग अभ्यास आसानी से कर पाएंगे। अगली मुद्रा करेंगे हम सूर्य मुद्रा। इसका तो नाम ही सूर्य मुद्रा है। सूर्य का नाम लेते तो गर्मी अपने शरीर में खुद ही होने लग जाती है। तो सूर्य मुद्रा करेंगे। उसे लगाने के लिए आप अपनी रिंग फिंगर और अंगूठे को ऐसे मिलाएंगे, ये देखिए, दोनों हाथों की ऐसे। और या तो आप घुटनों पर हाथों को रख सकते हैं या फिर यहाँ ऐसे रखते हुए इस मुद्रा को करते हुए कमर सीधी रखेंगे, गर्दन सीधी। और 5 से 10 मिनट इस मुद्रा को आप योग अभ्यास से पहले कर सकते हैं। इनका बहुत ही हमारे जीवन में फायदा है मुद्राओं का। अगर आप नियमित रूप से मुद्राएं करेंगे तो आपकी छोटी छोटी समस्याएं तो मुद्राओं के साथ ही खत्म हो जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। और कमेंट करके जरूर बताना आपको मेरी मुद्रा ज्ञान विज्ञान कैसा लगता है। आप सभी मेरी वीडियो को देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को राम राम, राधे राधे।